बच्चा रात को खर्राटे लेता है और आप सोचते हैं कि वो गहरी नींद में है। हर बार खर्राटे लेना नॉर्मल नहीं होता। अगर बच्चा रोज खर्राटे लेता है या मुंह खोलकर सोता है तो हो सकता है उसकी सांस लेने में दिक्कत हो रही हो। इसका असर क्या हो सकता है? रात को नींद ठीक से ना आना, दिन में नींद आना, चिड़चिड़ापन, पढ़ाई में ध्यान न लगना, बार बार सर्दी जुकाम। अगर ये प्रॉब्लम अक्सर हो रही है तो इसे नजरअंदाज मत करिए। सही समय पर डॉक्टर को दिखाना जरूरी है।